दोस्तों एक्यूपंक्चर साइंस की दुनिया में एक ऐसा पॉइंट भी है जो हमारे शरीर में वात, पित्त और कफ तीनों को खत्म करता है। ये पॉइंट होता कहाँ पे दोस्तों? ये पॉइंट होता है हमारे कलाई पे। तो कलाई का जो ये है, यहाँ से मात्र 2 अंगूठे हम ऊपर लेते हैं इस पॉइंट को, तो ये पॉइंट कहलाता है P6। P6 हमारे शरीर में वात, पित्त और कफ तीनों को ठीक करने की क्षमता रखता है। तो यहाँ पे आपने जो रोज सुबह और शाम 1 मिनट तक आप सुबह ऐसे प्रेशर देंगे और 1 मिनट तक ही शाम को प्रेशर करेंगे इस तरह से, तो आप देखेंगे आपके शरीर में वात, पित्त और कफ तीनों दोष धीरे करके खत्म हो जाएंगे।